तो गाइस स्वागत है आपका मेरे चैनल फिट विद फरदीन। मैं फरदीन अंसारी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगली वीडियो में हमने एग्स के बारे में बात किया था, एग योक्स एंड एग वाइट। एग योक्स खाने हैं नहीं खाने हैं, क्या प्रोटीन क्वांटिटी है, किन लोगों को नहीं खाने किन लोगों को खाने हैं। तो एग के लिए कोई भी डाउट हो तो प्रीवियस वीडियो देख लीजिएगा, इस आपका सारे डाउट में क्लियर हो जाएगा। तो इस वीडियो चिकन के ऊपर है। चिकन सब खा सकते हैं, लेकिन बॉइल्ड चिकन मसाला वाला कुकड नहीं, जो घर पे बनता होगा उसे नहीं, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में ऑयल होती है जो बिल्कुल ही आपके सेहत के लिए ख़राब है। अगर आप बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं तो एकदम ही नहीं। तो आपको बॉइल्ड चिकन लेना है। तो बॉइल्ड चिकन को भी एक चीज़ अभी क्लियर कर देते हैं वीडियो का टॉपिक स्टार्ट होने के आगे, कि बॉइल्ड चिकन लोग कहते हैं कि आप खा नहीं पाओगे, ये वो कुछ नहीं है। आप बॉइल्ड चिकन में आप वाटर लो, चिकन डालो, नमक डालो, चिली पेपर डालो, टर्मरिक पाउडर डालो, डाल के उसको बॉयल कर लो। आप एकदम गुड टेस्ट आएगा, आप इजीली खा लोगे, समझे। तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी। मैंने फर्स्ट दिन इसे ट्राई किया था और अभी तक मैं बॉइल्ड चिकन को इसी तरीके से ही खा रहा हूँ, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रही है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चिकन की क्वांटिटी, न्यूट्रिशन क्या है। आप 100 ग्राम चिकन ब्रेस्ट, मैं चिकन लेग पीस या बात नहीं कर रहा हूँ, मैं चिकन ब्रेस्ट की बात कर रहा हूँ। चिकन लेग पीस में बहुत ज़्यादा अमाउंट में फैट होता है और प्रोटीन अमाउंट कम होती है, तो आपको ऑलवेज चिकन ब्रेस्ट सिलेक्ट करना है। तो चिकन ब्रेस्ट 100 ग्राम चिकन ब्रेस्ट में आपको 31 ग्राम यानी 31 ग्राम ऑफ प्रोटीन मिलेगी और 3.6 ग्राम ऑफ फैट। ये है मेन, यही बॉडी बिल्डिंग में काम लगेगी। बाकी आपको विटामिन B6, विटामिन डी, विटामिन सी, पोटेशियम, मैग्नीशियम, ये सब भी थोड़े थोड़े अमाउंट में मिल जाएंगे। तो चिकन इज अ गुड सोर्स फॉर प्रोटीन एंड इट्स अ वेरी गुड फूड फॉर बॉडी बिल्डर्स। हर बॉडी बिल्डर्स, इंटरमीडिएट से बिगिनर्स से लेकर प्रो लेवल तक, ऐसा कोई बॉडी बिल्डर नहीं है जिसने चिकन नहीं खाया हो। हाँ, नॉन वेजिटेरियन बॉडी बिल्डर्स होते हैं जो चिकन नहीं खाते हैं, तो उनके लिए भी अलग प्रोटीन सोर्सेस हैं, प्लांट बेस्ड प्रोटीन सोर्स है उनके लिए। पनीर है, दाल है, वो उस तरफ भी जाएंगे, लेकिन पहले चिकन पे बात करते हैं। तो चिकन बिगिनर हो आप भी खा सकते हो,